वेलकम लर्नर, आई एम डॉक्टर आशुतोष कुमार भट्ट, एसोसिएट प्रोफेसर, स्कूल ऑफ कंप्यूटर साइंस एंड आईटी, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी हल्द्वानी। आई होप द टॉपिक डिस्कस टुडे विल डेफिनेटली बेनिफिट यू। सर्वर पेजेस एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन टू टायर एंड एज वेल एज थ्री टायर टेक्नोलॉजी। सो व्हेन वी कनेक्ट आवर कंप्यूटर विद द डेटा बेस, सो वी रिक्वायर दिस डेटा बेस कनेक्टिविटी। सो यू कैन सी हियर आई हैव सीन लॉट्स ऑफ statement which are used for database connectivity. So when we will start the database connectivity, we will write the first statement at the rate percentage at the rate page import java.sql.star. So initial programming we have already done in previous lectures. This is about looping statement, conditional statement and variable declaration and all other programs like client server connectivity we have already done. So this time we are discussing about database connectivity. So this is the first statement when we will start database connectivity. We will write here page import java.sql.start. This is the first statement. So java the question is how to identify required java sql method. So we need this statement. उसके लिए हम ये स्टेटमेंट देते हैं। सो दिस इज द लाइब्रेरी ऑफ जावा ऑब्जेक्ट मेथड दैट कैन बी यूज टू हैंडल एसक्यूएल। मतलब अगर हम डेटाबेस कनेक्टिविटी करते हैं तो वी रिक्वायर दिस लाइब्रेरी वेयर वी हैव डिफरेंट मेथड्स विच इज इसेंशियल फॉर डेटाबेस कनेक्टिविटी। नाउ दिस डेटाबेस कनेक्टिविटी by this page import we can connect our computer, our program or our page with SQL, with MS Access or with Oracle, any type of database. So we will use here Java, MS Access or SQL and HTML and Java Server pages. So you can see in the next slide how to connect the database. The next statement is how to connect the database. The first statement is how to write the statement for page import statement for database connectivity. Now this is how to connect with the database. So we will start by this percentage and we will close it by the percentage. We will write our program inside each percentage. So the first statement will be class.forname sun.jdbc.odbc.jdbc.odbc driver. So you have to write this statement here sun.jdbc.odbc.jdbc.odbc driver. It is driver loads the software driver that can talk to the database. For example, suppose we have to connect our computer with our mobile, then we need a driver. और पहले तो प्लग एंड प्ले नहीं होता था, तो इनिशियली कि हम जब भी कोई डिवाइस कंप्यूटर से कनेक्ट करते थे तो उसका हमको सबसे पहले हमको ड्राइवर लोड करना होता था, तब वो हम उसको कनेक्ट कर पाते थे। तो ड्राइवर मीन्स ए स्मॉल सॉफ्टवेयर विच विल इंटरफेस बिटवीन टू डिवाइसेस। सो हियर ओरेकल इज डिफरेंट सॉफ्टवेयर एंड जावा जेएसपी इज डिफरेंट सॉफ्टवेयर। सो वी आर इंटरफेसिंग दीज टू सॉफ्टवेयर एंड वी आर making bridge between these two software. So we need this driver. So it is the driver of Sun microsystem. So we have written here sun.jdbc.odbc.jdbc.odbc driver. So this is the first statement and then we'll write the connection string. So we have the class connection class and this class is also inside the java.sql dot star, and then initially connection will be null and then we'll define the value of connection. Connection is the object of connection class and connection equals to driver manager dot get connection. So the driver which we have load in the first line by the first line. So after this we will write this statement connection. We can write these two line in one line also, connection CONN equals to driver manager dot get connection, ऐसा भी लिख सकते हैं। और हम पहले null इसको assign करें और फिर उसके बाद इसमें value हम इस तरह से भी दे सकते हैं। तो driver manager dot get connection JDBC colon ODBC
कोलन यूजर नेम एंड देन पासवर्ड। तो यहाँ पे दिस इज यूजर नेम, ये हमारा यूजर नेम है और यहाँ पे हम यूजर नेम देंगे, यहाँ पे हम पासवर्ड देंगे। सो अगर हम एम एस एक्सेस से कनेक्ट कर रहे हैं तो यूजर नेम पासवर्ड नहीं होगा, तो ये ब्लैंक होगा यहाँ पे, ये डबल कोट्स, दिस इज डबल कोट्स स्टार्टिंग एंड क्लोजिंग एंड दिस इज स्टार्टिंग एंड क्लोजिंग, यहाँ पे फोर टाइम ये दिख रहे हैं आपको। सो बट दिस इज फॉर यूजर नेम एंड दिस इज फॉर पासवर्ड एंड ये हमारा जे डी बी सी ओ डी बी सी और ये डी एस एन नेम होता है, डेटा सर्वर सर्वर नेम। तो हम इस तरह से हम इसको करते हैं। तो कनेक्शन डेटा सोर्स, डेटा सोर्स इज फ्रैंक, सो वी हैव गिवन हियर द फ्रैंक इज द डेटा सोर्स। तो ये डेटा सोर्स हमको क्रिएट करना पड़ सकता है वहाँ पे, और या फिर ये सिस्टम के अंदर भी हो सकता है। तो डेटा सोर्स में हम असाइन कर देंगे नेम, हम इसमें फ्रैंक विल प्रोवाइड द नेम फ्रैंक इन डेटा सोर्स, और डेटा सोर्स में हम जा करके डी एस एन क्रिएट करते हैं जब हम, तो उसमें हम डेटा सोर्स नेम में नेम हम फ्रैंक यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। तो ये प्रोसेस हमको करनी होती है इसमें। एंड देन वी हैव रिटन दिस स्टेटमेंट आउट डॉट प्रिंटेड, इट मीन्स डेटाबेस इज कनेक्टेड। मतलब अगर हमारे ये दोनों स्टेटमेंट, दीज आर द टू मेजर स्टेटमेंट, क्लास डॉट फॉर नेम एंड सेकेंड इज कनेक्शन सी यू कनेक्शन सी यू एन एन इक्वल्स टू ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन, इफ दीज टू स्टेटमेंट आर सक्सेसफुली रनिंग देन वी विल हैव दिस आउट डॉट प्रिंटेड, इट मीन्स वी हैव कनेक्टेड विद द डेटाबेस। मतलब हमने ड्राइवर लोड कर लिया और फिर हम यहाँ पे डेटाबेस से लिंक हो गए हैं, और दिस इज द डेटाबेस ऑफ एम एस एक्सेस। ओरेकल होता तो यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड होता, स्कॉट टाइगर होता या सिस्टम मैनेजर होता ओरेकल के केस में, एसक्यूएल के केस में हम यूजर नेम पासवर्ड देते, बट इन केस ऑफ एम एस एक्सेस देयर इज नो यूजर नेम एंड पासवर्ड, तो यहाँ पे ब्लैंक लिख सकते हैं आप। और अगर भाई अदरवाइज अगर ओरेकल भी है तो यहाँ पे अगर ब्लैंक लिख रहे हैं तो ये करेक्ट तो होगा, पर आपसे फिर यूजर नेम और पासवर्ड पूछेगा आपसे। तो दिस इज द स्टेटमेंट एंड दिस इज द एम्बेडेड इन एचटीएमएल रिस्पॉन्स। सो आउट डॉट प्रिंटलाइन इज द आउटपुट स्टेटमेंट एंड वी कैन राइट परसेंटेज इक्वल साइन एज वेल एज वी कैन राइट आउट डॉट प्रिंटलाइन। तो आउट डॉट प्रिंटलाइन के थ्रू भी हम आउटपुट दे सकते हैं एंड द सेम टाइम वी कैन गिव द आउटपुट बाई परसेंटेज इक्वल साइन। सो दिस इज द टू स्टेटमेंट, दीज आर टू स्टेटमेंट फॉर कनेक्टिविटी। सो जावा ट्राई कैच सिंटैक्स इज ओमिटेड फॉर सिंपलिसिटी। अगर हम यहाँ पर ट्राई कैच लिखेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा है, पर अभी हमने ये प्रोग्राम हमारा ईजीली रन हो जाए, ज़्यादा हम इसको कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाना चाह रहे हैं, तो इसलिए हमने सिंपल बनाने के लिए हमने ट्राई कैच हटा दिया है। बट इन स्टैंडर्ड प्रोग्राम वी मस्ट हैव टू राइट ट्राई एंड कैच ब्लॉक। सो नाउ सी अगेन, नाउ वी हैव टू क्रिएट द स्टेटमेंट। इन द प्रीवियस स्लाइड यू कैन सी हियर we have loaded driver by this statement and we have connected our JSP with database by this statement driver manager dot get connection. Driver manager already we have loaded, so we write here driver manager, it means we have driver manager class and get connection is function, and we have three argument here. First is connection string and second is username and third is password and it is DSN. So DSN हम control panel पे जा करके DSN create कर लेते हैं। So now see in this program, see in the next slide where we are creating a statement. So after connection next step is to create a statement. So we'll write here statement STM equals to, STM is the object of statement class, and connection dot create statement. Here we have written connection dot create statement. In continuation of previous slide, we have already mentioned the connection. We have already given the connection. You can see here again, we have already connection and which is connected with the frank DSN, means we have connected with the database. So kisi database se humne connect kiya hua hai isko. So now see in this slide. This connection we have given the reference of the connection. So connection class का ही function create statement होगा, तो उसी के बाद ये statement आएगा। यहाँ पे तो हमने अलग अलग slide में दिया है, but we will write a single program. आगे मैं बताऊँगा last में कि एक पूरा program database connectivity का हम कैसे देते हैं। तो यहाँ पे connection dot create statement, initially we have created a blank statement.
वी हैव नॉट गिवन एनी आर्गूमेंट इन दिस स्टेटमेंट. अदरवाइज हम यहाँ पे ये भी लिख सकते थे कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट एंड इन साइड दिस ब्रैकेट वी विल राइट सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम टेबल नेम. जो ऑरेकल की क्वेरी है सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम टेबल नेम, हम यहाँ पे ये ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे दे सकते हैं और उसको अलग से भी हम एक स्ट्रिंग वेरिएबल में दे करके फिर इसके साथ हम मर्ज कर सकते हैं. सो वी हैव गिवन दिस स्टेटमेंट कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट. सो इन दिस स्लाइड वी आर यूजिंग इंसर्ट और रिकॉर्ड इन डेटाबेस. तो पहला काम क्या है कि हम रिकॉर्ड इंसर्ट करें फिर हम सेलेक्ट क्वेरी चलाएं. तो अगर हमारी टेबल ऑलरेडी क्रिएटेड है हम इसमें यू हैव टू इंश्योर दैट योर टेबल शुड ऑलरेडी बी क्रिएटेड इन MS एक्सेस और इन ऑरेकल और इन SQL जिससे भी आप कनेक्शन की एस्टेब्लिश कर रहे हैं तो उसमें ऑलरेडी क्रिएट होनी चाहिए टेबल आपकी. चुनाव सी CONN is used to make the connection. It is the object of connection class. So make a statement object once. So now see, this is the statement insert into table name values. Suppose we have only one value. Table है, table के अंदर केवल एक ही value हम insert कर रहे हैं, एक ही field की table है मान लो. अगर बड़ी table होगी तो हम ज़्यादा field होंगे तो we'll write the नेक्स्ट डेटा बाई कॉमा यहाँ पे लिखेंगे फिर कॉमा देंगे फिर दूसरा डेटा देंगे. तो स्ट्रिंग एस तो ये या तो ये स्ट्रिंग ये जो ये क्वेरी है उठा करके इधर यहाँ पर स्टोर कर दें क्रिएट स्टेटमेंट के बाद जो आर्गुमेंट यहाँ पे हम देते हैं ब्रैकेट के अंदर वहाँ पे दे दें या फिर एस को हम इसके साथ यूज करेंगे आगे हम. सो वी हैव गिवन सेपरेटली दिस क्वेरी टू मेक SQL क्वेरी स्ट्रिंग्स स्ट्रिंग एस इक्वल्स टू इंसर्ट इन टू टेबल नेम इज मैनेजर वैल्यूज ऑफ वी हैव ओनली वन वैल्यू एंड नाउ वील एग्जीक्यूट द क्वेरी. सो वील राइट हियर स्टेटमेंट दिस STM डॉट एग्जीक्यूट अपडेट एस. इन केस ऑफ सेलेक्ट क्वेरी वील राइट हियर एग्जीक्यूट क्वेरी और इन केस ऑफ इंसर्ट क्वेरी वील राइट हियर एग्जीक्यूट अपडेट. फिर से आप समझिए कि या तो हम इस क्वेरी को उठा करके यहाँ पे रख लें और यहाँ पे STM डॉट एग्जीक्यूट अपडेट लिख देंगे यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा ये ब्लैंक होगा. या फिर हम ये करेंगे तीन स्टेटमेंट लिखेंगे कि इन द फर्स्ट स्टेटमेंट विल राइट स्टेटमेंट STM इक्वल्स टू कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट एंड स्टेटमेंट इज ब्लैंक एंड देन वी आर राइटिंग हियर स्ट्रिंग ऑफ क्वेरी S equals to this query and then we'll write statement this again this STM this object of statement statement dot execute update and inside bracket we'll write this query S को यहाँ पे लिखेंगे तो ये query यहाँ पे आ जाएगी. तो execute update is a function of STM class statement class तो इसलिए हमको इस STM dot execute update लिखना है. ऐसे ही create statement is a function of connection CONN object मतलब कनेक्शन क्लास का ऑब्जेक्ट CONN इज ऑब्जेक्ट ऑफ कनेक्शन क्लास. सो CONN डॉट क्रिएट स्टेटमेंट वी आर राइटिंग हियर. सो दिस वे वी विल एग्जीक्यूट द क्वेरी. सो इन केस ऑफ सेलेक्ट क्वेरी वी विल राइट हियर एग्जीक्यूट क्वेरी एंड इन केस ऑफ इंसर्ट वी विल राइट हियर एग्जीक्यूट अपडेट. सो यू नो द डिफरेंस बिटवीन DML एंड DDL स्टेटमेंट. तो ये थोड़ा सा यहाँ पे फंक्शन का डिफरेंस आ जाता है DML और DDL में. सो एंड फाइनली वी विल क्लोज द डेटाबेस. अब हमने ये इंसर्ट कर दिया. इंसर्ट करने के बाद काम हमारा खत्म. एग्जीक्यूट कर दिया अपडेट कर दिया इसको अब हमारा काम खत्म. सो वील क्लोज दिस कनेक्शन एंड फाइनली वील राइट हियर डेटाबेस डॉट डेटाबेस क्लोज भी आउट डॉट प्रिंटलन. तो यहाँ पे आउट डॉट प्रिंटलन या भी परसेंटेज इक्वल के थ्रू हम मैसेज को डिस्प्ले कर सकते हैं या हम H1 या H2 HTML स्टेटमेंट के थ्रू हम इसको डिस्प्ले कर सकते हैं. नाउ सी द कंप्लीट फोर स्टेटमेंट सेट ऑफ फोर स्टेटमेंट. तो अब इसको फिर से देखें तो हाउ दे आर कलेक्टेड हाउ द स्टेटमेंट हाउ द कलेक्शन ऑफ द स्टेटमेंट. सो द फर्स्ट स्टेटमेंट इज क्लास डॉट फॉर नेम एंड द सेकेंड स्टेटमेंट इज ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन एंड थर्ड स्टेटमेंट इज ड्राइवर कनेक्शन कॉन इक्वल्स टू सेम स्टेटमेंट ड्राइवर मैनेजर डॉट get connection and next statement is statement STM equals to connection dot create statement and to make the statement object and then insert query insert into table name and then we will execute the query STM dot execute update. So you have to remember this set of the statement. These are mainly
repetition of the boiler plate. Okay, so you have to understand this, ki for every program of database connectivity in GSP, you will write these four set of the statement. इसमें चार मेनली चार स्टेटमेंट हम कहेंगे. पहला फर्स्ट इज क्लास डॉट फॉर नेम, सेकेंड इज ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन, थर्ड इज क्रिएट स्टेटमेंट एंड फोर्थ इज एग्जीक्यूट अपडेट. ये चार सेट का, ये तो हम स्टेटमेंट इसको हम मर्ज कर सकते हैं. वी कैन मर्ज हियर, वी कैन राइट दिस क्वेरी हियर, और ये भी दोनों लाइन भी मर्ज हो जाएंगे, क्योंकि ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन हियर ऑल्सो रिटन ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन. सो लोड द ड्राइवर टू कनेक्ट द डेटाबेस, नंबर वन. नंबर टू आफ्टर लोडिंग टू एग्जीक्यूट दिस ड्राइवर. एंड देन ये दोनों स्टेटमेंट का सर दोनों एक ही चीज है. एंड देन मेकिंग करेक्शन ऑब्जेक्ट एंड मेकिंग स्टेटमेंट ऑब्जेक्ट एंड फाइनली टू एग्जीक्यूट द स्टेटमेंट. तो ये चार स्टेटमेंट का सेट है. तो मैं अभी अलग इंडिविजुअली आपको समझा रहा हूँ, फिर मैं आपको एक कंप्लीट प्रोग्राम के फॉर्म में आपको इसको बताऊंगा. सो फाइनली इट इज एग्जीक्यूट क्वेरी. सो दिस फाइनल इज एग्जीक्यूट क्वेरी. सो दिस इज फोर सेट ऑफ स्टेटमेंट. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस फोर स्टेटमेंट का जो सेट है, यू हैव टू रिमेंबर दिस. फिर से देखिएगा इसको, हाउ टू रिट्रीव द रिकॉर्ड. अब सेलेक्ट क्वेरी इन द फर्स्ट स्लाइड यू कैन सी इंसर्ट क्वेरी. इससे पहले वाली स्लाइड में भी आपने देखा होगा, दिस इज इंसर्ट क्वेरी. एंड नाउ इन दिस स्लाइड यू विल यूज सेलेक्ट क्वेरी. सो हाउ टू रिट्रीव रिकॉर्ड यूजिंग सेलेक्ट क्वेरी. एंड द फर्स्ट स्टेटमेंट STM इक्वल्स टू कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट. दिस इज द फर्स्ट स्टेटमेंट. दिस इज द स्टेटमेंट टू क्रिएट क्रिएट स्टेटमेंट. बाकी दो स्टेटमेंट तो वही रहेंगे. फिर से देखिएगा, ये दो स्टेटमेंट तो वही रहेंगे, क्लास डॉट फॉर नेम, ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन, कनेक्शन इक्वल्स टू ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन. दीज टू स्टेटमेंट ये तो वही रहेंगे, इसमें कोई चेंज नहीं होगा. देयर विल बी नो चेंज इन दिस सेट ऑफ द स्टेटमेंट. एंड आपको यहाँ पे ये चेंज करना होगा, स्टेटमेंट STM इक्वल्स टू कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट, मेक स्टेटमेंट object once, and then you will write string s equals to select asterisk from manager table. Already we have stored data on insert data on manager table. इससे पहले आपने manager table में data insert किया है insert query के through. Now you are getting the value from this statement. तो इसमें से हम उस table से हम value access करेंगे. तो we will write सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम मैनेजर. सो उसके बाद हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे, स्टेटमेंट डॉट एग्जीक्यूट क्वेरी. ये सेलेक्ट क्वेरी है. तो इस तरह से हमारा चार स्टेटमेंट का सेट होता है, जिसमें हम अब इंसर्ट का भी यूज कर सकते हैं और सेलेक्ट का भी यूज कर सकते हैं. सो नोटिस हियर, स्टेटमेंट डॉट एग्जीक्यूट क्वेरी, वी आर राइटिंग हियर एग्जीक्यूट क्वेरी. इन द प्रीवियस स्लाइड वी हैव यूज execute update. So this execute update will be used in case of insert command, and execute query will be used in case of select. तो यहाँ पे जब हम select लिखेंगे तो वहाँ पे execute query हो जाएगा. अगर insert command होती तो execute update होता है. ये difference समझना है, बाकी statement almost same है. So this is for execution of s, and this is for making SQL string s, and after execution will return it into result set, and the R is the object of result set, and R result set will be like a table. जैसा यहाँ पे जब इस table से statement और select query हमने चलाई, तो इसका मतलब इस table से data extract करेंगे तो वो दूसरी location पे return करेगा. तो वो भी हमारा उसी तरह का होगा जिस तरह की table होगी. So like table retrieve by the select query. तो जैसे अगर हम किसी इंटीजर वैल्यू को रिटर्न करेंगे दूसरे इंटीजर में, तो दोनों का साइज सेम होना चाहिए. तो इंटीजर को तभी हम दूसरे इंटीजर में कॉपी कर सकते हैं. ऐसे फ्लोट को दूसरे फ्लोट में हम कॉपी कर सकते हैं जब अगर उनकी वैल्यू सेम है. तो सेम, वी नीड सेम टाइप ऑफ डेटा टाइप. तो फंक्शन भी हम फंक्शन का रिटर्न टाइप वही होगा जो वैल्यू हम फंक्शन के अंदर रिटर्न कर रहे होंगे. ऐसे यहाँ पर अगर हम टेबल रिटर्न कर रहे हैं, सो वी नीड a structure like table.
अब स्टेबल रिटर्न हो रही है तो वो इंटीजर में रिटर्न होकर नहीं आएगी, बिकॉज साइज ऑफ इंटीजर इज 4 byte इन जावा, और टेबल में तो बहुत सारे डेटा हैं रो एंड कॉलम में, वो 2 dimensional एरे की फॉर्म में है. सो वी नीड सच टाइप ऑफ डेटा टाइप. तो रिजल्ट सेट इज ए टाइप ऑफ वेक्टर डेटा टाइप एंड विच कैन स्टोर वैल्यूज लाइक 2 dimensional एरे. तो 2 dimensional एरे की तरह वो वैल्यू को स्टोर करता है. सो वी रिक्वायर रिजल्ट सेट. हाउएवर इन इन द प्रीवियस स्लाइड, अगर इससे पहली वाली स्लाइड में हम जाते हैं तो वहाँ पे देखिएगा, इससे पहली वाली स्लाइड पर अगर हम जा रहे हैं तो यू कैन सी इन दिस स्लाइड कि वी आर राइटिंग हेयर. इन दिस स्लाइड वी आर नॉट रिटर्निंग एनीथिंग हेयर. तो यहाँ पे आप देखिए कि हमने यहाँ पे ये तो सेम वही स्लाइड है. तो यू कैन सी इन दिस स्लाइड वी आर राइटिंग हेयर एग्जीक्यूट अपडेट बिकॉज वी आर इंसर्टिंग डेटा इन टू मैनेजर टेबल. सो वी डोंट हैव टू रिटर्न एनीथिंग. तो इसलिए रिटर्न टाइप नहीं आएगा इसमें. इसके पहले ये क्वेरी एग्जीक्यूट हो जाएगी बट इट विल नॉट रिटर्न एनीथिंग. इट विल एड दिस डेटा, इट विल इंसर्ट दिस डेटा. जो ये डेटा हमने दिया हुआ है इट विल इंसर्टेड ऑन मैनेजर टेबल. वाइल इन दिस केस we are returning the value because we are running this class, this query select asterisk from table name. So it will return the whole table. Asterisk means all the fields, jitne fields hain, jitne columns hain, un sare column ko return karega. So we require a result set. To humko ek vector type, this is called vector type. To uske andar hamara ye result set ki type of hai. 2 dimensional array where we can store the whole table. तो R के अंदर complete table हमारी store हो जाएगी. Now, अब हमारी पूरी table R के अंदर store है. Now see in this slide. So how to process the result. So we have this command result set R equals to statement dot execute query. So अब हमारा ये previous slide का statement है. अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अब R के अंदर पूरी टेबल आ गई. सपोज इन दैट टेबल वी हैव 5 records, सपोज 5 row, तो 5 row है तो वी नीड टू रन दैट, वी नीड टू डिस्प्ले द डेटा फ्रॉम R. सो वी नीड टू रन द R इन 5 times. सो वी रिक्वायर वाइल और फॉर लूप. सो वी राइट हियर वाइल R डॉट मैक्स. तो R इज ऑब्जेक्ट ऑफ रिजल्ट सेट. तो रिजल्ट सेट क्लास के अंदर नेक्स्ट फंक्शन होगा जो नेक्स्ट फंक्शन क्या करेगा, हर बार नेक्स्ट रिकॉर्ड को रिप्रेजेंट करेगा. तो अगर रिकॉर्ड है देन इट विल रिटर्न 2, इफ रिकॉर्ड इज नॉट देन इट विल रिटर्न फॉल्स. अगर रिकॉर्ड एग्जिस्ट करता है तो नेक्स्ट फंक्शन विल रिटर्न 2. तो पहला रिकॉर्ड अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो इट विल रिटर्न 2. तो ये कितने बार ट्रू रिटर्न करेगा, अगर 5 रिकॉर्ड है तो 5 times ट्रू करेगा और 6 times में फॉल्स रिटर्न करेगा. एज इट विल रिटर्न फॉल्स देन विल कम आउट द व्हाइल लूप. सो यू कैन सी हियर, सो दिस इज द आर, आर इज दिस एंड नेक्स्ट गेट नेक्स्ट रो ऑफ द रिजल्ट एंड सी इन दीज 2 statements. सो वी हैव रिटर्न आउट डॉट प्रिंट और प्रिंट एल एन एंड बी आर, बी आर मीन्स लाइन ब्रेक एंड नेम इज ए स्ट्रिंग, दिस इज द एचटीएमएल स्टेटमेंट. And then we have written r dot get string name. तो ये r dot this r result set वाला r dot next will return if record exists. तो ये 1 return करेगा, इसका मतलब हम इसके अंदर आ गए, record exists कर रहा है तो ये this will return, next function will return 1. तो 1 return कर रहा है तो हम loop के अंदर आएंगे. So we will write here r dot get string. तो पहला फील्ड है नेम, दूसरा फील्ड है सपोज इसमें एज. सो तो दोनों ही फील्ड हमारे किस फॉर्म में स्टोर हैं, स्ट्रिंग के फॉर्म में स्टोर हैं, मतलब किसी फॉर्म में, अगर ये सपोज नंबर फॉर्म में भी है तो ये स्ट्रिंग फॉर्म में ही रिटर्न करेगा इसको. सो वी हैव रिटन हियर आर डॉट गेट स्ट्रिंग नेम एंड अगेन वी हैव रिटन हियर आर डॉट गेट स्ट्रिंग एज. तो दोनों चीज़ें गेट होंगी और ये प्रिंट हो जाएंगी हमारे JSP में. सो गेट स्ट्रिंग विल रिटर्न the first field and get string again will return the second field and then it will close the loop and फिर हम यहाँ से यहाँ पे जाएंगे and again will write again will we have written here r dot next. it means we are in the next row. अब r dot next second time if it is returning true, अगर ये 1 return कर रहा है तो इसका मतलब next row है, तो फिर next row के name और age display करेगा.
तो इस तरह से गेट द एट्रीब्यूट वैल्यू बाय नेम। तो ये हमारा दिस इज आवर प्रोग्राम, तो वी कैन नेविगेट इट बाय दिस वे एंड बाय दिस फिगर यू कैन ऑल्सो अंडरस्टैंड इट। आर रिजल्ट सेट आर इक्वल्स टू स्टेटमेंट डॉट एग्जीक्यूट क्वेरी एस। तो एस में आप समझ रहे होंगे कि ये इसी के कंटिन्यूशन में है। यू कैन सी दिस स्लाइड, वी हैव रिटन स्टेटमेंट इक्वल्स टू कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट, एस इज सेलेक्ट एस्टिक फ्रॉम मैनेजर टेबल एंड रिजल्ट सेट आर इक्वल्स टू स्टेटमेंट डॉट एग्जीक्यूट क्वेरी। सो ये आर जो हमारा है ये इसमें हम आते हैं। तो R के अंदर क्या एग्जीक्यूट हुई है क्वेरी, S क्वेरी एग्जीक्यूट हो क्योंकि जो रिजल्ट आया वो R में आ गया। इट मीन्स R हैज दिस, जो R है R इज हैविंग दिस डेटा, R इज हैविंग दिस होल टेबल, R इज हैविंग दिस होल टेबल। ये टेबल जो है नेम और एज, टेबल का नेम क्या है मैनेजर टेबल, तो मैनेजर टेबल का सारा डेटा R के अंदर आ गया। सो स्टेटमेंट डॉट एग्जीक्यूट क्वेरी एस जो हमने क्वेरी एग्जीक्यूट की एंड वाइल आर डॉट नेक्स्ट। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, दिस आर इज हियर आर डॉट नेक्स्ट विल रिटर्न द फर्स्ट रो, अगर ट्रू है आर डॉट नेक्स्ट ट्रू होता है तो इसका मतलब फर्स्ट रो में डेटा है। तो अब हमारा क्या होगा, ये नेक्स्ट रो ऑफ द टेबल, इट मीन्स नेक्स्ट रो मीन्स द फर्स्ट रो, पहली बार नेक्स्ट फंक्शन काम करेगा तो ये फर्स्ट रो को रिप्रेजेंट करेगा एंड सेकेंड टाइम इट विल सो इट विल बी फॉर सेकेंड रो, थर्ड टाइम इट विल फॉर थर्ड रो, इस तरह से अलग अलग। और फेल कब होगा, जब हमारा कोई रिकॉर्ड नहीं है, देन इट विल रिटर्न फॉल्स इन दैट केस। सो इन द फर्स्ट टाइम, पहली बार में जैसे हम पहली बार में आते हैं तो हमने यहाँ पे लिखा आर डॉट गेट स्ट्रिंग एंड यू हैव रिटर्न हियर नेम फील्ड, सो दिस इज द नेम फील्ड, सो यू हैव टू मैंशन हियर नेम फील्ड, नेम फील्ड को मेंशन करना पड़ेगा। अगर एज डिस्प्ले करते हैं तो आर डॉट गेट स्ट्रिंग एज लिख देंगे यहाँ पे। सी हियर इन द प्रीवियस स्लाइड, यू कैन सी इन द प्रीवियस स्लाइड, यहाँ पे हम नेम और एज, यहाँ पे भी हमने मेंशन किया हुआ है नेम और एज एंड वी हैव मेंशनड हियर आल्सो नेम एंड एज। सी अगेन, तो अब यहाँ पे आए हम आर डॉट गेट स्ट्रिंग नेम, जैसे ही नेम हमने मेंशन किया तो इट इज रिप्रेजेंटिंग दिस फील्ड P11 एंड गेट्स द नेम कॉलम इन द करंट रो। ओके एंड इन द नेक्स्ट स्लाइड यू कैन अगेन सी इट, नेक्स्ट मैचेस थ्रू टेबल रो एंड नेक्स्ट इज ट्रू इफ पॉइंट्स द रो, अगर ये रो को पॉइंट करता है तो नेक्स्ट ट्रू रिटर्न होगा। नेक्स्ट इज फॉल्स इफ नो रोज टू पॉइंट, अगर कोई रो नहीं मिल रही है तो ये फॉल्स रिटर्न करेगा। हमने यहाँ पे नेम को प्रिंट किया है एंड गेट्स द डेटा फ्रॉम करंट रो, गेट स्ट्रिंग विल गेट्स द डेटा फ्रॉम करंट रो, आर डॉट नेक्स्ट इज रिप्रेजेंटिंग द फर्स्ट रो, सो इट विल डिस्प्ले द डेटा ऑफ फर्स्ट रो, मीन्स नेम डेटा ऑफ फर्स्ट रो, सो दिस वे इट विल रिटर्न नेम एंड दिस इज also the statement request dot get parameter the name, इस तरह से हम लिखेंगे इसको। In Java we can also write this one, this is statement, तो ये हम Java में भी हम इसको इसी तरह से लिखते हैं। तो ये हमारा ऐसे execute के लिए, अगर हम execute statement देते हैं तब हमारा ये इस order पर आएगा कि जावा वेरिएबल हमारा क्या है, जेएसपी वेरिएबल इज नेम एंड रिक्वेस्ट डॉट गेट गेट पैरामीटर एम नेम एंड नेम इज प्रिंटेड हियर एसक्यूएल, उसके बाद हम यहाँ पे इंसर्ट कमांड दे दी। तो अगर हम इसको जावा से एक्सेस कर रहे हैं तो गेट पैरामीटर का हम यूज करते हैं, जैसे हम क्लाइंट सर्वर कनेक्टिविटी कर रहे हैं तो हम क्लाइंट से जो नेम है एम नेम इसको गेट पैरामीटर के थ्रू एक्सेस करेंगे एंड द नेम विल बी इंसर्टेड ऑन द मैनेजर टेबल। तो इसमें हम आगे आगे डिस्कस करते हैं इस चीज़ को कि हम कैसे हम डेटाबेस कनेक्टिविटी करेंगे, और पहले हम क्लाइंट सर्वर कनेक्टिविटी करेंगे और फिर उसके डेटाबेस कनेक्टिविटी करके उसको डेटाबेस के अंदर सेव करते हैं। तो वी हैव दिस इंसर्ट कमांड, इंसर्ट इनटू मैनेजर वैल्यू दिस एंड देन विल राइट एग्जीक्यूट अपडेट। सो वी हैव सीन ऑल द स्टेटमेंट, हाउ कैन वी राइट द स्टेटमेंट फॉर डेटाबेस कनेक्टिविटी
फॉर सेलेक्ट क्वेरी एज वेल एज फॉर इंसर्ट क्वेरी। तो ये अब हमने इतनी स्लाइड में हमने इसको देखा। नाउ यू कैन सी द कंप्लीट प्रोग्राम। सो दिस इज द कंप्लीट प्रोग्राम वेयर वी आर यूजिंग दिस डेटाबेस, वी आर डूइंग दिस डेटाबेस कनेक्टिविटी। तो ये कंप्लीट, अब मैं कंप्लीट प्रोग्राम पे आ रहा हूँ। अभी तक तो हम इंडिविजुअली हम हर एक स्टेटमेंट को अलग अलग हम रन कर रहे थे और उसको समझ रहे थे। तो अब हम कंप्लीट स्टेटमेंट इस प्रोग्राम की ओर आ रहे हैं। सो दिस इज द प्रोग्राम, दिस इज द जेएसपी दैट पुल बुक इंफॉर्मेशन फ्रॉम डेटाबेस। मींस यू कैन सी हियर वी हैव थ्री फील्ड, टाइटल, ऑथर एंड आईएसबीएन। सो वी आर स्टोरिंग दीज वैल्यूज, सॉरी वी आर एक्सेसिंग दीज वैल्यूज फ्रॉम डेटाबेस। डेटाबेस के अंदर ये वैल्यूज हैं, इसको हम टेबल में लेके आ रहे हैं। सो सी हियर वी हैव स्टार्टेड the program with HTML, then head, then title, and title is closed here, head closed here, and body is also started from here, and then center align, and then we have mentioned the font color is blue, size is 6, and a listing of book is heading, and font is closed, it is in center, and we have two time we have written here br tag, दो बार हमने br tag यानी कि दो लाइन हम gap दे रहे हैं। And then we will write the first statement, page import java.sql.star. So this is the first statement. When we have to do database connectivity, then we must have to write page import. And then we have to write here java.sql.star. And then we are starting the table. So we are collecting data from table, from Oracle table or SQL table. And then we are printing it into this table. ये टेबल हमने यहाँ पे स्टार्ट कर दी बनानी। सो टेबल विड्थ इज 100%, बॉर्डर इज 2, बीजी कलर इज सिल्वर। तो ये हम चेंज कर सकते हैं इन टैग्स को। देन द फर्स्ट रो फॉर हेडिंग, हेडिंग के लिए हेडिंग रो होगी टी आर से स्टार्ट हुआ, टी आर से क्लोज। फर्स्ट हेडिंग विड्थ 50%, सेकेंड हेडिंग विड्थ 25%, थर्ड हेडिंग विड्थ 25%। फर्स्ट हेडिंग फॉर टाइटल, इसकी विड्थ ज़्यादा ली है क्योंकि टाइटल बड़ा हो सकता है बुक का। Then author name and then ISBN and these three heading are closed in this way. Now we have written here try. So complete, we are writing a complete program. We are starting the program by try block. Try or catch हमको mention करना चाहिए कोई भी program हम बनाते हैं तो। Generally हम इसको skip कर देते हैं क्योंकि program size lengthy ना हो, जल्दी से run हो जाए। But for security, we must have to write try block. So this is the program and this program is under percentage. So यहाँ पे हम percentage से start कर रहे हैं program. The first statement is the class dot for name oracle dot jdbc dot driver dot jdbc odbc driver or oracle driver. अगर oracle है तो we will write here oracle driver. तो अगर यहाँ पे oracle से connectivity कर रहे हैं then we will write here oracle driver. And the next statement connection con equals to driver manager dot get connection, and inside this jdbc dot oracle dot thin is the DSN name. So we have to mention this DSN name. तो ये आप control panel पे जाके देख लीजिए, Google में search कर लीजिए how to fix the DSN name. ये बहुत मुश्किल काम नहीं है. While fixing this DSN name, you have to mention that you are connecting with the Oracle. तो ये Oracle के DSN create होगा, तो thin is the DSN name. And we have written here at the rate localhost 1521.xe. So 1521 is the port number. So we are connecting the same system. In our system, localhost represent करता है same system को जिसमें हमारा ऑरेकल भी है, उसी सिस्टम में हमारा जेएसपी भी है। सो दैट्स व्हाई वी हैव रिटन हियर लोकल होस्ट। इफ वी आर कनेक्टिंग सम अदर सिस्टम, कोई ऐसा सिस्टम जो रिमोटली किसी और जगह पर रखा हुआ है, या कोई दूसरा लैपटॉप है या दूसरा डेस्कटॉप है जिससे अगर हम कनेक्ट करेंगे, तो विल राइट इन प्लेस ऑफ लोकल होस्ट विल राइट द एड्रेस ऑफ दैट सिस्टम। एंड वी हैव रिटन दिस यूजर नेम एंड दिस पासवर्ड, सिस्टम इज द यूजर नेम एंड इन दिस वन इज द पासवर्ड। So this is a very important statement. First, second statement, connection statement. So connections con equals to driver manager dot connection, because we have already loaded the driver. So we'll write here driver manager dot get connection. We'll get the connection, and then we will write a statement. The third one is the statement. We can merge these two lines, statement and string, in दोनों line को merge कर सकते हैं। मतलब merge कैसे कर सकते हैं, जो select asterisk from book data है
इस क्वेरी को हम यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देंगे, ब्रैकेट के अंदर जो ब्लैंक है इसमें हम डायरेक्ट लिख सकते हैं। सो दिस इज द थर्ड स्टेटमेंट, स्टेटमेंट एस टी एम टी इक्वल्स टू कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट। सो दिस एंड वी हैव मेंशन द सेपरेट लाइन स्ट्रिंग एस क्यू एल इक्वल्स टू सेलेक्ट एस टी फ्रॉम बुक डेटा। एंड द फाइनल लाइन, फोर्थ लाइन इज रिजल्ट सेट आर एस इक्वल्स टू स्टेटमेंट डॉट एग्जीक्यूट क्वेरी एस क्यू एल। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो एस क्यू एल क्वेरी है इसको एग्जीक्यूट करेंगे। और यहाँ पे हमने क्या लिखा, एग्जीक्यूट क्वेरी, इफ दिस क्वेरी इज इंसर्ट क्वेरी देन वी विल राइट हियर एग्जीक्यूट अपडेट। अगर ये इंसर्ट क्वेरी होती तो हम यहाँ पे क्या लिखते, एग्जीक्यूट अपडेट, बट दिस इज सेलेक्ट क्वेरी सो वी हैव रिटन हियर एग्जीक्यूट क्वेरी। यहाँ पे सेलेक्ट की क्वेरी है तो हम यहाँ पे एग्जीक्यूट क्वेरी लिखते हैं, इंसर्ट होता तो एग्जीक्यूट अपडेट लिखते हैं। सो व्हेन वी आर राइटिंग हियर सेलेक्ट क्वेरी सो इन दैट केस वी हैव टू रिटर्न द रिजल्ट ऑफ दैट क्वेरी, क्योंकि ये सेलेक्ट क्वेरी कुछ रिजल्ट लेके आएगी तो इसको रिजल्ट को स्टोर करने के लिए एक वेरिएबल चाहिए एंड दिस इज द आर एस वेरिएबल। आर एस इज द ऑब्जेक्ट ऑफ रिजल्ट सेट। आर एस क्यों लिया, इंटीजर क्यों नहीं लिया, इंटीजर आर एस क्यों नहीं लिया, यहाँ पे हमने यहाँ पे फ्लोट क्यों नहीं लिया, या हमने करेक्टर या स्ट्रिंग क्यों नहीं लिया, क्योंकि जो क्वेरी रिटर्न करेगी वो पूरी टेबल रिटर्न करेगी और पूरी टेबल का मतलब इट विल बी इन द फॉर्म ऑफ रो एंड कॉलम। तो रो एंड कॉलम फॉर्म को यानी कि टू डायमेंशनल एरे के फॉर्म में डेटा आएगा, उस डेटा को होल्ड करने के लिए हमको उसी तरह का डेटा टाइप चाहिए। तो उस तरह का डेटा टाइप क्या है, रिजल्ट सेट है। रिजल्ट सेट इज ए वेक्टर टाइप डेटा विच कैन होल्ड द टेबुलर डेटा, जो टेबल का डेटा है उस डेटा को, टेबल लाइक डेटा इट कैन होल्ड दिस डेटा। सो नाउ आर एस हैज लॉट्स ऑफ डेटा, इस आर एस के अंदर बहुत सारे डेटा है, तो उन डेटा को हमको उनको वन बाय वन वी हैव टू प्रिंट दैट डेटा ऑन टेबल। अगर हम टेबल नहीं लेंगे तो ये डायरेक्टली लाइन बाय लाइन प्रिंट होगा, पर अगर हम टेबल हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि टेबल में हमको एक प्रॉपर शेप में मिल जाएगा डेटा, जिस शेप में ओरेकल में था उसी शेप में हमको टेबल में यहाँ पे मिलेगा। सो ओरेकल हैज इट्स डिफॉल्ट टेबल व्हाइल इन एचटीएमएल वी हैव टू क्रिएट द टेबल। सो वी हैव टू राइट व्हाइल स्टेटमेंट बिकॉज वी हैव नंबर ऑफ डेटा, हमारे पास बहुत सारे डेटा हो सकते हैं टेबल के अंदर, 10 20 50 डेटा हो सकते हैं, तो एन नंबर ऑफ डेटा हो सकते हैं, तो उसको हम व्हाइल लूप लेंगे। तो व्हाइल आरएस डॉट नेक्स्ट, नेक्स्ट विल लोकेट फर्स्ट टाइम, नेक्स्ट विल लोकेट लाइन 1, सेकंड टाइम व्हेन यू एग्जीक्यूट इट सेकंड टाइम इट विल लोकेट लाइन 2, देन लाइन 3, लाइन 4, लाइन 5, इस तरह से अलग अलग डेटा को लोकेट करेगा। और कब तक ये नेक्स्ट 2 रिटर्न करेगा, क्योंकि व्हाइल के अंदर जब कोई फंक्शन लिखते हैं तो व्हाइल 1 होता है, व्हाइल 2, तो इसका मतलब ये 2 कब तक रिटर्न करेगा, जब तक आरएस के अंदर डेटा होगा। सपोज इसके अंदर 10 डेटा है तो 10 टाइम नेक्स्ट जो है 2 रिटर्न करेगा, यानी कि दिस व्हाइल लूप विल एग्जीक्यूट 10 टाइम इन दैट केस। सो वी हैव स्टार्टेड द व्हाइल लूप एंड देन वी हैव एचटीएमएल स्टेटमेंट टेबल रो देन टेबल डेटा एंड वी आर राइटिंग हियर परसेंटेज इक्वल साइन गेट स्ट्रिंग टाइटल। तो आपको ये इंश्योर होना है कि जो आप टेबल बना रहे हैं, टेबल हैज 3 हेडिंग, सो डेटाबेस शुड हैव, योर टेबल शुड हैव 3 हेडिंग। ओरेकल की जो या एसक्यूएल की जो टेबल है उसमें भी ये हेडिंग होनी चाहिए, वन बाय वन करस्पॉन्डिंग जो है इसके करस्पॉन्डिंग। यहाँ पे अगर हम यहाँ 3 हेडिंग लिख रहे हैं तो इट मीन्स हम ये मान के चल रहे हैं उस टेबल के अंदर भी 3 हेडिंग है, तो ये आपको इंश्योर करना है। So, we'll write here get string title, get string author, get string ISBN. This title, author, ISBN are the field of the table. तो ये तीनों table के field होंगे, तो ये आपको मालूम होने चाहिए। अगर यहाँ पे आपने spelling गलत लिख दी तो वो उसको retrieve नहीं करेगा। So, you have to write here correct spelling of that field. आपको वहाँ Oracle में check करना होगा वहाँ पर title की spelling क्या है, टाइटल कैसे लिखा हुआ है। सो अकॉर्डिंगली यू हैव टू राइट दिस हियर। सो आर एस डॉट गेट स्ट्रिंग टाइटल, आर एस डॉट गेट स्ट्रिंग ऑथर, आर एस डॉट गेट स्ट्रिंग आई एस बी एन। सो विल क्लोज दिस टी डी बाई स्लैश टी डी। सो ऑल थ्री फील्ड्स विल बी क्लोज एंड द टी आर विल बी क्लोज हियर एंड कर्ली ब्रैकेट विल बी क्लोज हियर। सो दिस अगेन जी एस पी स्टेटमेंट, दीज आर थ्री जी एस पी स्टेटमेंट। रेड में जितना मार्क किया है वो जी एस पी स्टेटमेंट है। Then we'll close the table. तो इस तरह से टेबल क्लोज होगी और फिर हमने यहाँ पे फाइनली इफ स्टेटमेंट नॉट इक्वल टू नल देन स्टेटमेंट विल बी क्लोज, क्योंकि लास्ट में सारा हमारा काम हो गया तो स्टेटमेंट को क्लोज कर देंगे।
What is a statement? See here, statement is this connection dot create statement. So we'll close this statement जिसके अंदर हमने query save की है connection statement ये statement dot execute query जिसके थ्रू हम query को execute करा रहे हैं. So we'll close अगर ये null नहीं है यानी कि प्रोग्राम हमारा रन हुआ है, प्रोग्राम रन नहीं हुआ, क्वेरी रन नहीं हुई तो ये नल होता उस कंडीशन में, तो हम यहाँ पर इसमें आते हैं. तो देन वी विल क्लोज द कनेक्शन. इफ कनेक्शन नॉट इक्वल टू नल देन कनेक्शन डॉट कोड, ये दो बार आ गया है बाय मिस्टेक. एंड फाइनली वी हैव कैच स्टेटमेंट. तो इन केस ऑफ कैच स्टेटमेंट, दिस इज कैच स्टेटमेंट एंड then out dot print e exception e. If any exception generate during this whole exercise, if any exception, कोई भी exception अगर हमारा generate होता है इस पूरी exercise में, ये जो पूरे statement को हम लिख रहे हैं, अगर कोई भी हमारा exception generate होता है, जैसे suppose यहाँ पे अगर connect driver load नहीं हो रहा है या connection establish नहीं हो रहा है और this statement is not executing properly, in that case exception will generate. So we have exception class and e is the object, and accordingly out.print will display the message. So jisse bhi related exception hai usse related hamara ye display hoga isme. So finally this is the last program of this database connectivity, and in next lecture we'll also discuss some more program of this database connectivity, and we'll also discuss about insert query and other queries in database connectivity. So thank you very much.